आज मैंने बना ली हूँ चने दाल के भजिए। देख सकते हो कितने ज़बरदस्त से क्रिस्पी से मेरे भजिए बन के तैयार हुए हैं। अब ये सारे भजिए मैं उठा के डालने वाली हूँ लपटा में। तो आज हमारे घर में बन रहा है भजिया लपटा। तो ये लपटा भजिया होता क्या है? ये एक तरीके से कड़ी पकौड़ा होता है, बट हम यूपी वाले इसे कड़ी पकौड़ा बिल्कुल नहीं कहते, हम इसे कहते हैं लपटा भजिया। और कड़ी पकौड़ा का टेस्ट थोड़ा अलग होता है, वो थोड़ा सादा सा होता है, बट ये थोड़ा मसाले वाला होता है, चटपटा सा होता है, थोड़ा खट्टा, थोड़ा तीखा और थोड़ा मतलब सबका टेस्ट बहुत बैलेंस करके रखना पड़ता है इसमें। और बहुत ज़बरदस्त बन के तैयार होता है हमारा ये लपटा भजिया। आप भी ज़रूर ट्राई करना।